5 जून को सर हमें खांसी हो गई थी, तो हमने एक बार फेसबुक पे पढ़ा था कि लिपस्टिक चाटने से खांसी सही हो जाती है। इतनी खुश। तो 6 जून को रात को हमने वाइफ की लिपस्टिक चाट के देखा तो वाकई में खांसी सही हो गई सर। बहुत बढ़िया दवाई का काम करती है। कहाँ बाड़ू हो?